क्या हो जाए अगर अचानक से भूकंप आ जाए तो? ज़्यादातर भूकंप केवल 10 से 30 सेकंड तक ही होते। अगर आप घर के अंदर हो तो खुद को किसी मजबूत चीज़ के नीचे प्रोटेक्ट कर लीजिए, जैसे कि टेबल और कुछ इस तरीके से, ताकि आपके वाइटल ऑर्गन को आप प्रोटेक्ट कर सकें और आपके बचने के चांसेस बढ़ सके। अगर आप बाहर हो तो खुद को इमारत, खंभे और झाड़ों से दूर रखने का प्रयास कीजिए। ज़्यादातर इनके गिरने से ही लोगों की मौत होती है। अगर आप किसी कार में हो तो फिर कार में ही रहे, बाहर निकलने की कोशिश मत करें, कार ही आपको प्रोटेक्ट करेगी। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़।